क्या आप भी मेरी तरह पूरे दिन क्रैकिंग और पॉपिंग साउंड निकालते हो जॉइंट्स में से? आखिर ये साउंड आती कैसे है और निकलती कैसे है? तो इसका रीजन है कि हमारा जॉइंट जो है वो एक कैप्सूल के सराउंड है और उस कैप्सूल के अंदर होता है हमारा साइनोवियल फ्लूइड। और साइनोवियल फ्लूइड के अंदर होते हैं हमारे कुछ गैस पार्टिकल्स जो कि होते हैं ऑक्सीजन, नाइट्रोजन और कार्बन डाइऑक्साइड। तो जब भी वो गैस पार्टिकल हमारा बर्स्ट होता है तो जो उसमें से साउंड इफेक्ट निकलता है उसे हम कहते हैं क्रैकिंग एंड पॉपिंग साउंड। तो क्या पूरे दिन हमें नक्कल्स में से आवाज निकालना, नेक में से, स्पाइन में से आवाज निकालना ये सेफ है या नहीं? तो अगर ये चीज इनवॉलेंट्री हो रही है, मतलब हमारा कोई कंट्रोल नहीं है इसके ऊपर, जैसे हम नॉर्मल से भी हमारी कोई जॉइंट मूव हो रही है और उसमें से साउंड निकल रही है तो वो सेफ है। और अगर आप उस चीज को वॉलेंट्री कर रहे हो और तब उसमें से पेन हो रहा है या फिर इन्फ्लामेशन है या फिर रेडनेस है या जॉइंट में से हीट निकल रही है, तो वो चीज हमें नहीं करनी चाहिए। और ना ही कोई भी लिगामेंट को हमें ओवर स्ट्रेच करना चाहिए, इससे हमारे लिगामेंट की टीयर भी हो सकती है। तो काफी लोग कहते हैं कि जब भी हम वो जॉइंट की क्रैकिंग और पॉपिंग साउंड निकालते हैं तो हमें काफी रिलैक्स फील होता है, पेन फ्री फील होता है। तो वो इसलिए होता है जब भी हमारा वो गैस पार्टिकल बर्स्ट होता है तो हमारे साइनोवियल फ्लूइड को एक स्पेस मिल जाता है फ्लो होने के लिए। इस वजह से वो हमें काफी पेन फ्री और मतलब काफी रिलैक्सिंग लगता है।